हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। जैसे कि हम रोज़ आपको एक नया घरेलू नुस्खा बताते हैं, आज हम आपको बताएंगे हिचकी को दूर करने के लिए एक आसान सा घरेलू उपाय। दोस्तों, लोगों में अक्सर हिचकी की समस्या पाई जाती है, जिसका मुख्य कारण पाचन शक्ति का कमज़ोर होना होता है। आज हम आपको हिचकी की समस्या को दूर करने के लिए एक आसान सा घरेलू उपाय बताएंगे। इसके लिए दोस्तों हमें चाहिए प्याज का रस। ये देखिए, प्याज का रस हमने पहले से निकाल के रखा हुआ है। सेंधा नमक और काला नमक। जैसे कि आप जानते हैं, सेंधा नमक और काला नमक ईजिली हमारी किचन में अवेलेबल होता है। इन्हीं दोनों के इस्तेमाल से हम एक मिश्रण तैयार करेंगे, जिसे चाटने से हिचकी की समस्या दूर हो जाती है। आइए हम आपको बताते हैं इस प्रक्रिया को कैसे इस्तेमाल करना है। दोस्तों, 10 ग्राम प्याज के रस में 1 चुटकी हम सेंधा नमक डालेंगे और 1 चुटकी काला नमक। अब आप इसे अच्छे से मिला लें। ये देखिए, ये हमारा मिश्रण तैयार हो गया, जिसमें प्याज का रस, सेंधा नमक और काला नमक हमने डाला है। दोस्तों, अब इस मिश्रण को थोड़ा थोड़ा करके आपको चाटना है और इसी से आपकी हिचकी आना बंद हो जाती है। इसे आपको दिन में 1 से 2 बार इस्तेमाल करना है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा, प्लीज़ उसके लिए हमारे चैनल पे कमेंट करें और हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।